हेलो, राधे राधे दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरी दुकान का आया है स्टॉक और मेरे हस्बैंड कर रहे हैं अनबॉक्सिंग और मुझे बताते जा रहे हैं क्या क्या आया हुआ है। सारा ब्राइडल मेकअप ही है और सारा आपको ब्रांडेड ही स्टॉक मिलेगा। ये आई लैसेस हैं आई मैजिक्स के।